बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज शाम रात और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, मौजूदा बारिशों के सिलसिले की वजह से मज़ीद कौन कौन से इलाकों में बारिश का इम्कान, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा बारिश पंजाब के इलाके शेखुपुरा में 48 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा लाहौर, इस्लामाबाद, गोलड़ा और गुजरावाला समेत पंजाब के बहुत से बालाई और वस्ती इलाकों और खैबर पख्तूनख्वा के बालाई वस्ती इलाकों में भी ज़बरदस्त बारिशें रिकॉर्ड की गईं। जनूबी पंजाब, मिट्टी और सिंध के इलाके बदीन में भी 5 से 7 मिलीमीटर तक बारिशें रिकॉर्ड की गईं। आने वाले 24 घंटों के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, शुमाल मशरकी, जनूबी बलूचिस्तान और इस्लामाबाद में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को। इस दौरान कश्मीर, शुमाल मशरकी पंजाब, शुमाल मशरकी, जनूबी बलूचिस्तान और इस्लामाबाद में चंद जगह पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। नज़र डालें तमाम सूबों के मौसम पर तो पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में मतला जुज़वी अबरलूद और हब्स रहने का इम्कान है। मरी, गिलियात, रावलपिंडी, जेहलम, अटक, चकवाल, गुजरात, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, शेखुपुरा, कसूर, मंडी बहाउद्दीन, चिन्योट, उकाड़ा, साहिवाल, झंग, टोबा, टेक सिंह, ननकाना साहिब और फैसलाबाद में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। याद रहे कि बारिश तमाम इलाकों में नहीं होगी। जिस जगह पर गरज चमक के शदीद तूफ़ान डेवलप होंगे, सिर्फ उन इलाकों में बारिश का इम्कान, दीगर इलाकों में हब्स ही रहेगा। इस दौरान मुल्तान, खानेवाल, बहावलपुर, बहावलनगर, कोटद्दू, रहीम यार खान और डेरा गाजी खान में भी कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। सिंध के बेशतर इलाकों में शदीद हब्स जारी रहेगा। अलबत्ता कराची समेत सिंध के साहिली पट्टी पर हल्की पुल्की बूंदाबांदी मुतवक्के है। बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाके शदीद हब्स की लपेट में रहेंगे। बारखान, कोहलू, जोब, मूसा खेल, डेरा बुगटी और लोरालई के इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में मतला जुज़वी अबरलूद रहने के अलावा दीर, चित्राल, सवात, कोहस्तान, मालाकंड, शांगला, बडग्राम, बोनीर, बाजोड़, मोहम्मद खैबर, औरकज़ई, बानसहरा, एबटाबाद, कुरम, हंगू, कोहाट, वज़ीरस्तान, बनू, डेरा इस्माइल खान और मलहिका इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। याद रहे बारिशों का सिलसिला वक्फे से अगले 24 से 48 घंटों और कुछ इलाकों में 72 घंटों तक जारी रहेगा। इस दौरान बालाई इलाकों में शदीद बारिशों की वजह से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने, लैंड स्लाइडिंग का भी खतरा और बरसाती नदी नालों में तुगयानी का भी इम्कान है। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट कीजिए। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।